keep within yourself your own idea of being Kira for 9, 10, 12 years. What he is supposed to be in terms of keeping to himself, and then let it develop, and develop so beautifully. The fact that the work process starts from there itself, it's not just when one is practicing and executing. Yeah. But also in terms of the growth that one watches Nanda Shekhar's work from the time that I know him and his work that I follow, I do feel that I'm sharing with you that what wonderful thing. ভারতের বিখ্যাত নৃত্য সমালোচক, নৃত্যর ইতিহাস জ্ঞানে গুণে উজ্জ্বল বরা পদ্মশ্রী ডক্টর সুনীল কোঠারি গিরক জনমশ্রেতা 1933 সনের 20 ডিসেম্বর তারিখে উবাকার বোম্বাই শহরে। গিরক মধ্যবর্ত গুজরাটি পরিবার আহানা জন্ম না সত্ত্বেও নিজের অধ্যবসায় প্রচেষ্টা বা বারো বুদ্ধিমত্তার গুণে শিক্ষার উচ্চ শিখরে পারেছিলগা। 1964 সনে গিরক এম এ পাস করেছিল। 1977 সনে গিরক পিএইচডি ডিগ্রি লাভ করেছিল। গিরক মূলত চার্টার অ্যাকাউন্টেন্ট হওয়ার চাকরি তথা কর্মজীবন আরম্ভ করেছিল তাই দ্য টাইমস অফ ইন্ডিয়া নাঙর প্রথম সারির পত্রিকা ওহানাত। পরবর্তী সময়ে গিরকে সিডেনহাম কলেজ অফ কমার্স অ্যান্ড ইকোনমিক্স কলেজগত অধ্যাপনা করেছিল। পিছে পিছে গিরক ফ্রিলান্সভাবে বিভিন্ন পত্রপত্রিকা লেখামেলা করানীয় করেছিল। ওয়ানর আদিত গিরকে কত বছর আহান রবীন্দ্র ভারতী বিশ্ববিদ্যালয়েও অধ্যাপনা করেছিল। গিরকের জীবনে পুরস্কার মাহি পাছিল। উতার ভিতরে উল্লেখযোগ্য ওহানি উল্লায় ক্রমে 1995 সনে সঙ্গীত নাটক একাডেমি, 2001 সনের পদ্মশ্রী, বারো 2019 সনের 24 সেপ্টেম্বর তারিখে আসাম সরকারের তরফেত্ব গৃহ করে শ্রী শ্রী মাধব বটা ওহানু দেনিয়েছিল। ক্যা বললে গিরকে মণিপুরী নাশাবাদও আসামর কোনে কান চেলে গিয়া সত্রিয়া নাসার গজে কামগমাহি করে। আমার কাবুলিয়া নিয়াম হারুর কথা স্বর্গীয় নৃত্যগুরু বিপিন সিংহ বারো জাবেরী সিস্টার্সর সত্র সায়াত গিরকে মণিপুরী নৃত্যহানরে সভা করে অবলোকন করে পারেছে। বারো এ নৃত্যহানোর গজে বহুত গবেষণামূলক লেখাও লেখিয়া গেছে গা, যেটা আমার কাবুলিয়া অমূল্য সম্পদ। গিরকে গর্ণাঙান হুনারি পিছে মিও হাদিয়াদিত গুরুজির লিরিকুতাত্ত গিরকে গর বিষয়ে পাকরিয়া নাম অরুণ অনুপ্রেরণা পাউরি মি সপনও না খাল করেছিল গিরকে গড়ে স্বয়ং লক্ষ্মীত বুলিয়া। 2007 সনের 17 মার্চ গৌহাটি মাস্কোয়ার আইআইটি প্রেক্ষাগৃহত ভারত সরকারের তরফেত ডাঙর করিয়া নাসার কর্মশালা হানজানি আসিল। ওহানাত কুঠারি গিরকও আসিল। মেয় সুযোগ করিয়া চানাত গেছিলগা। গিরকর উদাত্ত ভাষণ শুনিয়া মি অভিভূত আসিল। জোকা হাসিয়া গিরকর কাদা চেপইয়া গুরু বিপিন সিংহর কথা মাতলে তা আর দি কথা না করিয়া মোর লগে অডিটোরিয়ামগর বাহিরে আহিল। এপে গিরিগিতানের কথাহান মাতি মান্যতা যত বিদ্যান বারো জ্ঞানীগুণী ওই তারা তানু তত নম্র ওই তারা মাতলে আপনালোকে বিশ্বাস না করতাঙায় নিজে বইতুই চেয়ারওয়ান পিয়া নিজে তুলিয়া আনল। পিছে গুরুজির বিষয়ে জেহান মাতল ওহান নিজেই শুনিক। গিরকে হিন্দিতেই মাতেছিল, হান্তে মি দিয়াক কথা হিন্দিলো মাতিয়া আপনালোকরে শুনোয়ানি মনাউরি। গুরু বিপিন সিংহজিকা বারেমে ডক্টর সুনীল কোঠারি জিনে
बहुत सुंदर सुंदर लेखा लिखा। आज उन्होंने पूरा समाज का सामने गुरु जी का बारे में जो कुछ भी बोला वो सुनकर हम लोग का मन प्रसन्न हो गया। हम लोग गौरव अनुभव करते हैं। आज वो हम लोग का बीच में है। 27 दिसंबर 2020 में उन्हीं का इंतकाल हो गया। हम लोग सभी प्रार्थना करते हैं उन्हीं का आत्मा को शांति मिले, उन्हीं का कर्मराजी अमर रहे। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति। नमस्कार, मेरा नाम सुनील कोठारी है। मैं गुरु विपिन सिंह का शिष्य रहा हूँ इस भाव से कि मैंने उनसे डायरेक्ट शिक्षा नहीं ली है, पर गुरुजी जब झवेरी बहनों को सिखाते थे तब मेरी उम्र खुद 15-16 साल की थी और अभी मेरी उम्र 73 इयर्स हैं। मैट्रिक में पढ़ाई करता था बॉम्बे में, तो गुरुजी जब झवेरी बहनों को सिखाते भंगी परेंग तो मैं उनको बहुत जिज्ञासा करके पूछता था, और उन दिनों से मेरा और गुरु जी का संबंध रहा और उनको बड़ा मेरे पर प्रेम था। वो हमेशा मुझे आशीर्वाद देके कहते थे, सुनील भाई आप सब कलाओं के बारे में पढ़िए सुनिए। फिर ऐसा हुआ कि जब मुझे 1980 में रविंद्र भारती यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर की पोस्ट के लिए बुलाया गया तो गुरु जी भी इंटरव्यू में थे, अमला शंकर थी और शांतिदेव घोष थे, तो उन्होंने मुझे प्रोफेसर के पोस्ट में वाइस चांसलर ने मुझे एक्सेप्ट कर लिया। तो मेरा रहने का प्रॉब्लम हुआ कि मैं कहाँ रहूँगा, तो झवेरी बहनों ने कहा कि हमारा घर है गुरु जी के साथ आप रहिए। तो मैं 6 महीने के बाद गोल पार्क में से वो अपना अरविंद आश्रम से चला आया और गुरु जी के घर में रहना शुरू किया तो गुरु जी के साथ रोज़ उठना बैठना खाना पीना, तो मेरी तरह वो भी सुबह में बहुत जल्दी उठते थे, मैं भी उठता था। उन दिनों में मैं गुजरात के जितने शिल्प है तो उसका और नाटक लक्षण रत्नकोश नाम का नहीं वो संगीतोपनिषद सारोद्धार एक पुस्तक है उसका नृत्याध्याय और गुजरात के मध्यकालीन नृत्य शिल्प मोढ़ेरा आबू और तारंगा उसका मैं स्टडी करता था और उसका मैं रिलेशन बताता था। तो गुरु जी को बहुत पसंद आया कि मैं नाट्य शास्त्र में करण क्या है और भंगिमाओं क्या है, शिल्प शास्त्र में क्या है, उसका मैं अध्ययन कर रहा था। तो गुरुजी मुझे बहुत सहाय करते थे और जब यूनिवर्सिटी में पढ़ाता था तब तक मैंने भरतनाट्यम पर, कथक पर, ओडिसी पर काफ़ी किताब मैंने लिखी थी, तो गुरुजी को पता था। तो मैं मणिपुरी में भी बड़ा अभ्यास करता था डीपली, तो मुझे अपना जो वैष्णव साहित्य था मणिपुरी भाषा में वो सब साहित्य रूप स्वामी गोस्वामी देव गोस्वामी उनकी भी बातें करके मुझे वैष्णव धर्म और मणिपुरी नृत्य का क्या संबंध है वो बहुत उन्होंने अच्छी तरह से समझाया था। जब मैं नाट्य शास्त्र का अध्याय पिंडी बंद वगैरह का अभ्यास करता था तब मैंने देखा कि उसका रिफ्लेक्शन गुरु जी के कोरियोग्राफी में और रासलीला में मिलता है। जैसे कि श्रृंखला, तो सखियाँ एक दूसरे के कंधे पर हाथ रखती हैं तो श्रृंखला बनती है, फिर गुलमा सब, तो ये सब नाट्य शास्त्र का क्या क्या संबंध मणिपुर में था वो गुरु जी को पूछने के बाद समर्थन मिलने लगा। फिर गुरु जी पुंगचोलम में से मूवमेंट लेते थे और ज़मीन पर गोष्ट भंगी वगैरह में कैसे करते थे बहुत अच्छी तरह समझाते थे, तांडव और लास्य का भेद अच्छी तरह समझाते थे, वो तेलेना कंपोजिशन करते थे, तो उनकी जो सूक्ष्म बुद्धि थी मणिपुरी नृत्य के अंशों को पकड़ के नाट्य शास्त्र का संबंध बता के कितना शास्त्रीय है वो काम गुरुजी ने बहुत बड़ा काम किया। और मैं अपने आप को धन्य मानता हूँ कि गुरुजी ने मुझे आशीर्वाद दिया और उनकी कृपा से आज मैं इतना काम कर सकता हूँ। समय बदल गया है, अब देखते हैं बॉलीवुड का बड़ा प्रभाव आया है, पश्चिम के डांस का, टेलीविज़न का, तो लोगों को अपना हिप हॉप वगैरह करने का बड़ा मज़ा आता है, परंतु जो हमारी भारतीय परंपरा है मणिपुर की जो ट्रेडिशंस है वो तो इतनी डीप ट्रेडिशंस है, तो मैं मानता हूँ कि इसको अच्छी तरह प्रस्तुत करके समझाने से, उसकी बड़ी कॉम्पिटिशन करने से, उसके लिए स्कॉलरशिप देने से, उसका कैंप करने से, वर्कशॉप करने से,
वगैरह करके जागृति ला सकते हैं बच्चों में। किसी को फोर्स करना नहीं चाहिए, मणिपुरी सिखाने का फोर्स नहीं करो, पर मणिपुरी का सौंदर्य जागृत करने के लिए जैसे भाग्यचंद्र महोत्सव होता है, जैसे आज की ये कॉन्फ्रेंस चल रही है अपना गुवाहाटी में जो डांस कोरियोग्राफी का कॉन्फ्रेंस है, तो उस जगह पर मणिपुर के लोग आए हैं तो मणिपुर का बाहर का लोग का डांस देखेंगे तो उनको आँख खुल जाएगी। इसी तरह धीरे धीरे बच्चों को ये वीडियो द्वारा अपना सीडी डीवीडी द्वारा ये बातें बतानी चाहिए, तो उससे बच्चों को मणिपुरी डांस के प्रति खूब भावना रहे। आपके मिलके बहुत खुश हुआ, बहुत बड़ी खुशी हुई। आपने जो काम किया आसामी भाषा में गुरु जी के लिए, मैं आपको बहुत धन्यवाद। Thank you. Okay, thank you.